सबसे पहले गाइस देख सकते हैं बारिश के का रोड में भर गया। देख रहा कैसा लग रहा सब बारिश के मौसम गाइस, देख सकते हैं। देख सकते हैं गाइस, इधर से हम वीडियो बना रहे हैं गाइस। देख सकते हैं अभी इधर हम आए हैं छत पर घूमने के लिए। अब देख रहा कैसा बारिश है, पूरा भर गया है। इधर आगे हम आपको दिखाने वाला है, देख सकते हो इधर गाछ लगे हैं, पेंट लगे। देख सकते हो इधर गाड़ी कैसे जा रहा है गाइस।